किसानों को जीने के नाम छड़ गए तू संभले आते आते हाथ लजवे तू संभले आते हाथ लजवे सानों को जीने के ना छड़ दे सानों को तन मेरा कंघी हो वो ते में सुल्प सोने दीवा Hatil jeeve, sanu ko
तन मेरा कंगी होवे तन तंदूर तिहड़ियां पाल रिहावा नाल तपाया तन तंदूर तिहड़ियां पाल रिहावा नाल तपाया तन तंदूर तिहड़ियां पाल रिहावा नाल तपाया कप कप भुकियां भुकियां ते मेरे इश्क वाले थण लाया الحمدللہ آج پوری دنیا میں
حضرت
आशिक जमा वो आसी
Amen.
Oh,
باپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حدیث عقیدت پیش فرما رہے تھے۔ بلا تاخیر میں دعوت دیتا ہوں قاری عبید احمد ستی صاحب تشریف لائیں اور مختصر سے وقت میں اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ محمد ہو ونصلی علی رسول کریم۔ اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فاذکرونی اذکرکم صدق اللہ مولانا العظیم۔ تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی۔ سبحان اللہ۔ تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی۔ نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہ کی خزینوں میں۔ اور دمِ عارف نسیم صبح دم بے دمِ عارف نسیم صبح دم بے اور اسی سے ریشہ مانی میں نم ہے۔ دمِ عارف نسیم صبح دم بے اور اسی سے ریشہ مانی میں نم ہے۔ کوئی شعیب آئے میسر تو شابانی سے کلیمی دو قدم ہے۔ اور کسی پنجابی شاعر نے کیا خوب لکھا کہ جین جس طرح کی چھان بھئیے سکدا سک جائے پر جائیے نہ۔ جین جس درخت جی چھان رہیے سکدا سک جائے پر کٹیے نہ۔ تے جنو یار کہیے اس دے نال رہیے مننا بھار لگے پر سٹیے نہ۔ جنو یار کہیے اس دے نال رہیے مننا بھار لگے پر سٹیے نہ۔ تے جے کر پنڈ پرین دی کٹ لئیے مننا بھار لگے پر سٹیے نہ۔ تے جے کر یار دے نام دی ملے سولی چوٹا لے لئیے پیچھے ہٹیے نہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ جس مالک الملک نے اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقہ اور وسیلہ سے ہم سب کو آج سائیں سلیم احمد خان صاحب مرحوم مغفور کے ساجدان کی طرف سے یہ گل خوبصورت تعمیر کیا گیا ہے۔ اس کی افتتاحی تقریب میں اپنے ایک کامل بندے کے ساتھ بیٹھ کر اپنے ذکر کی تفریق بخشی۔ الحمدللہ کے آج سائیں سلیم صاحب کی روح جو قبر میں وہ وجد کر رہی ہے کہ آج ان کے گھر میں ان کے مرشد پاک ان کی دل اور آنکھوں کی ٹھنڈک عالمی محلق اسلام حضور قبلہ پیر طریقت اقبال شریعت زینت الزاکرین خواجہ خواجگان حضرت خواجہ ابو الخیر پیر محمد عبداللہ جان صاحب دامت برکات ملالیہ سجادہ نشین دربار عالی عزیز دباشی پشالت ساری زندگی جن کے قدموں سے سائیں صاحب وابستہ رہے اور آج ان کے صاحبزادگان کی اور ان کی اہل خانہ کی یہ خوش نصیبی ہے کہ ان کی درخواست پر حضور قبل عالم میں کرنوازی فرمائی اور اس گھر کے افتتاح جو ہے وہ اللہ کے ذکر سے کر رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین کا یہ اس خاندان کے اوپر بڑا کرم ہے کہ آج ایک کامل اللہ کے بندے اس گھر میں تشریف فرما ہے اور ان کے جو گھر ہے اس کا افتتاح جو ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول سے ذکر سے ہو رہا ہے اور حضور قبل عالم جو ہے وہ خود کنواں چل کے پیاسوں کے گھر پہنچ گیا۔ حضرت حضور خواجہ خواجگان کی انتہائی منظور نظر سے سائیں صاحب ان کے آج جو ہے وہ دنیا میں موجود نہیں ہیں لیکن ان کے صاحبزادگان نے آج ان کی قبر میں روح کو ٹھنڈا کرنے کا ایک جو ہے وہ آج محفل سجا کر حضور قبل عالم کو دعوت دے گا ایک ذریعہ بنے ان کے بیٹے ان کی قبر میں ان کی روح کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ان کے مرشد پاک جو ہے وہ آج
आलम के इस घर में मौजूद है। दुआ फरमाएं हुजूर क़िबला आलम का साया अल्लाह अल्लाह हमारे सरों पे ताजे फरमाए और दान फरमाए। ये वो शख्सियत है मैं अक्सर महफिल में जो साथी मौजूद होते हैं वो सुनते हैं कि लोग दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों से हुजूर क़िबला आलम की ज़ियारत करने के लिए दरबारे आलिया मुर्शिद राशिद पेशावर या आस्ताना खैरिया इस्लामाबाद से हाजिर देते हैं। लेकिन इस्लामाबाद वाले इसलिए आपसे बड़े खुशनसीब हैं कि हुजूर क़िबला आलम का जो है वो क्याम साल में काफी दिन जो है वो अगर पाकिस्तान में मौजूद हो तो इस्लामाबाद में जरूर होता है। वो सुबह शाम अपने मुर्शिद पाक की ज़ियारत भी करते हैं और ये वो लोग हैं जिन्हें चेहरों की ज़ियारत के लिए तो सारे से याद है। अल्लाह अल्लाह हुजूर क़िबला आलम का साया हमारे सरों पे ताजे कायम और दायम फरमाए। और आपने जो मोहब्बत रसूल की शमा आज से नस सदी कबल इस्लामाबाद में जो है वो रोशन की थी अल्लाह अल्लाह की सदा जो है यहाँ बुलंद की थी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि आपके तरबियत याफ्ता ज़ाकिरीन आपके खुदाम आपके गुलाम और आपके सही जो है आपके हुक्म के मुताबिक दुनिया के दुनिया कोने में फैले हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह की वो अल्लाह अल्लाह की सदा जो है वो दुनिया के कोने कोने में फैल रही है। और जिक्र अज़कार की महफिल और खत्मे ख्वाजान की महफिल सिर्फ इस्लामाबाद और पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया के मुख्तलिफ कोनों में अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह से अज़ीम है। और अल्लाह का बड़ा करम है ये लोगों के ऊपर जो दरबारे आलिया मुर्शिद बाशी पेशावर से उनकी निस्बत है जिनके मुर्शिद करीम जो है अल्हम्दुलिल्लाह आलम दीन भी है आलम बामल भी है सूफी भी है जिक्र करने वाले जाकर भी हैं जिक्र की फैक्ट्री लगाकर जाकर तैयार करने वाले भी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कि पाकिस्तान में दीनी दर्शगाहें रखी हैं जितने अहले सुन्नत के बड़े इदारे हैं उनसे दामे दरमे सुखने कदमे हर लिहाज से दरबारे आलिया मुर्शिद बाशी पेशावर का दामन जो है वो सुबह शाम जो है मौजूद रहता है। मैंने दरबारे जहाँ इस्लामाबाद में तकरीबन कोई ऐसा दारुलूम या मस्जिद नहीं है जिसमें हुजूर क़िबला आलम का अमली तौर पर हिस्सा था। ये वो मुर्शिद करीम है जिनकी निगाहें लोगों के जेबों पर नहीं लोगों के दिलों पे है। ये पंजाना नमाजी बन जाए इनके चेहरों पे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत आ जाए ये सर नंगे जो बाजारों में घूमते हैं इनके चेहरों के जो सरों के ऊपर जो है ये खूबसूरत चार कोने वाला ताज आ जाए और अल्हम्दुलिल्लाह के इस्लामाबाद की मुख्तलिफ मस्जिद में मुख्तलिफ मदारिस में और पाकिस्तान के मुख्तलिफ मदारिस में अल्हम्दुलिल्लाह सुनते थे। मैं इस्लामाबाद में जामे नईमिया है गुलजार अहमद नईमिया साहब उसके प्रिंसिपल हैं। मैं वाइस प्रिंसिपल होने के बावजूद मुझे पता नहीं था मैं एक दिन गया वहाँ मर्जी आले तालीम हुआ तो हम देखा कि गेट और जो खिड़कियाँ हैं वो लग गई तो मैंने मुफ्ती साहब से पूछा कि ये बड़ी परेशानी थी जब उसमें तो एकदम ही हो गया। कहते ये हुजूर क़िबला ने नवाजी फरमाई दरबारे आले मुर्शिद बाशी पेशावर का लंगर है जो हुजूर क़िबला आलम ने आलम गुल साहब ने जो है वो वहाँ से भेजा है और ये सारे खिड़कियाँ दरवाजे वगैरह ये जो दरबारे आले मुर्शिद बाशी पेशावर के जो है वो वहाँ से हुजूर क़िबला ने मुफ्ती साहब ने पैसे भेजे हैं उससे जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह के अल्लाह का बड़ा एहसान है। फख्र से इस चीज को मैं इसलिए बयान कर रहा हूँ कि ये क्योंकि 15वीं सदी गुजर रही है और ये सदी इसमें लोग बड़े होशियार और बड़ी मीडिया का आजाद मीडिया है और दुनिया के कोने में घर दबाए तो दुनिया के कोने की खबर 2 मिनट में आप तक पहुंच जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह के हम फख्र से ये भी कह सकते हैं कि ऐसे आस्ताने और ऐसे दर्दे दिल रखने वाले वो शेख मौजूद हैं जो अपने पास से अपने मुरीदों को खिलाते हैं अपने पास से अपने जो है संगीत को मिलने वालों को जो है वो अदा करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मदारिस को मसाजिद को और हर जगह पर हुजूर का तावन जो है वो मौजूद रहता है। इस आस्ताने के लिए दुआ फरमाइए। इस्लामाबाद में इस्लामाबाद के अक्सर साथी यहाँ पर मौजूद हैं रिहायश की बड़ी परेशानी है और इस्लामाबाद में एक चारपाई अगर कोई किसी जगह पे लेता ना चार चारपाई एक कमरे में जब उसके लिए वो कहते हैं ये आपको 2000 रुपया महीने के बाद देना पड़ेगा। 2 कोर्सें खरीद कर अपनी जेब से हुजूर क़िबला आलम ने सुन्नियों के लिए वक्फ कर दी। एक कोठी सुबह शाम जो है अल्लाह और अल्लाह के रसूल का जिक्र होता है और वहाँ पर दरसे
इंतजामी और शोभा हिफाज बच्चों का काम है, दूसरे जो है कोठी में बच्चियों का अल्हम्दुलिल्लाह दस इंतजामी का शोभा है और शोभा हिफाज बच्चों का सुबह शाम जो है वहाँ कुरान और हदीस पढ़ाया जा रहा है। अल्लाह और अल्लाह के रसूल की जिंदगी माफ से चल रही है। ऐसे बुजुर्गों के लिए हमेशा अपनी खास दुआओं में दुआ फरमाया करें। अल्लाह कामिल सेहत के साथ आपका साया हमारे सर पे तादीर कायम और दायम फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हुजूर के बड़े आलम के जो है जो आपने जिक्र की शमा को रोशन किया है, अल्लाह उस दिए से दिया जो पूरी दुनिया में जल के अल्हम्दुलिल्लाह रोशन हो गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे रोशन रखे और हुजूर के बड़े आलम का साया हमारे सर पे तादीर कायम और दायम रखे। बाकी जन्नत में मोहम्मद मुस्कुराते जाएंगे, फूल रहमत के गिरेंगे, हम खाते जाएंगे। आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। Ya ayyuhal kafirun
बार बार मुसीबत